हेलो फ्रेंड्स, ये है फ्लिपकार्ट का। क्या है अब बताऊंगा, खोल के देखते हैं क्या है। कहाँ से निकाल भाई, ये है क्या चीज़। पहले बिल कार्ड देख लेते हैं। अरे यार, फट गया बिल सारा। फट गया, क्या करें। बट हमें इससे लेना देना क्या है। शिपिंग चार्ज ही कट गया यार। इसमें लिखा हुआ है चार्ज। ये मैंने एक ऑफ़र में मंगाया है। हेयर ड्रायर है, देखते हैं कौन सा। अरे यार, पैसा ओनली, देख सकते हो दोस्तों, 550 रुपीज़। सॉरी, क्लियर नहीं है, नहीं दिख रहा है ना, क्लियर नहीं है। मैं बैक कैमरे से फिर दिखा दूंगा, ठीक है। अब चलते हैं, ओपन करते हैं इसको। हेयर ड्रायर, साला हेयर नहीं है, हेयर ड्रायर करने चला हूँ मैं तो। देखते हैं क्या होता है। ये आ गया मेरा हेयर ड्रायर। फर्स्ट टाइम, देखते हैं क्या है, कैसा है। ओपन द बॉक्स। ये हो गया। अब हो जाएगा मेरी बंदूक से। पबजी खेलते हो ना, अब इसको देखना क्या है। ये है मेरा हेयर ड्रायर। आपने बंदूक का मैगजीन कभी देखा है जिसमें गोली भरी होती है? ये देखो, ये वही चीज़ है। इसमें ना गोली भरी होती है, इसमें से ना धुआं निकलता है गरम गरम, ठीक है। इसमें कितनी गोली रहती है देखने के लिए ना, वहाँ पर थोड़ा नीचे ना एक लाल कलर का बटन होगा, जो वहाँ पर लिखा होगा सब्सक्राइब करके, उसको दबाओगे ना तो इसमें से धुआं निकलेगा। अरे यार, मजाक कर रहा था। देखते हैं हेयर ड्रायर अब कैसा है। ये हुआ हेयर ड्रायर। हम इसको रखते हैं यहाँ नीचे रखते हैं यहाँ पर हेयर ड्रायर। अब इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है, यहाँ लिखा है परफॉर्मेंस डिफ्यूजर, इटालियन डिजिटल मोटर। अच्छा मोटर है बोल रहा है बेचारा। इसमें लिखा है प्रिवेंट्स ऑक्रेशन ऑफ स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, डबल हेयर ब्राइटनेस, कीप मॉइस्चर इंडेक्स फॉर ए लॉन्ग टाइम, मेक हेयर स्मूथ एंड स्लीपर इजी टू कॉम्बो, सॉफ्टनेस हेयर, गुड हैंडलिंग के लिए अच्छा है बोल रहे हैं। देखते हैं। और तो कुछ है नहीं इसमें भी भाई, बस जारी है, देखना मत। अब यही देखते हैं हेयर ड्राई कैसे होता है। ये है बंदूक। पबजी खेलना है, खेलो। इसको खोलते हैं, एक देखते हैं ये कैसे रहता है। ओए होए, ये रहा मेरा हेयर ड्रायर। मतलब बंदूक जैसा है भाई। बड़ा मोटर है, इसमें गैप भी देता है। मैं इसको निकाल के सैप भी कर सकते हैं। ठीक है, अब देखते हैं थोड़ा लगा के। ये वायर भी बहुत लंबा है दोस्तों, देख सकते हैं। अब इसको हम बोर्ड में लगा के देखते हैं, ठीक है। वेट। तो फ्रेंड्स, मैंने इसको लगा दिया है हेयर पे, बोर्ड पे। फिर देखते हैं कैसा होता है। इसमें बहुत सारी स्विच हैं, एक लाल वाला है, एक काला वाला है। इससे हेयर कूलिंग आता है,
बहुत कूलिंग आता है, हार्ड कूलिंग, पूरा हीट आता है। ये बहुत आ रहा है। मेरे तो हेयर बहुत कम है, इसमें आ रहा है, कितने हवा आ रहा है। ये कम हो गया, ये बंद हो गया। स्टार्ट, फुल स्टार्ट, बहुत ही अच्छा है। इसमें हम मैगज़ीन लगा के देखते हैं कैसा होता है। बहुत ही अच्छा है दोस्तों, मैं चाहूँगा कि आप बाय करो। मैंने ये तो ऑफ़र में ख़रीदा है 550 रुपीज़ का। अभी इसका थोड़ा ज़्यादा प्राइस हो गया होगा, आई थिंक 615 रुपीज़ या 610 या 65 रुपीज़ होगा शायद। आप देख लेना, अगर अच्छा लगे तो परचेस करना। मैं इसका रिव्यू कुछ दिन बाद भी दूंगा, जब मेरे हेयर बढ़ जाएंगे तब मैं करके दिखाऊंगा। देन अच्छा लगा है वीडियो तो लाइक करना, अगर नहीं लगा है तो डिसलाइक कर देना प्लीज़, दोनों में से कोई भी एक करना, ठीक है। बाय बाय।